नन्ही बिल्ली अपने पापा के साथ बाजार जाती है। उसे वहां एक मॉल में ड्रेस पसंद आ जाती है, लेकिन पापा के पास पैसे नहीं थे। वो बहुत गरीब रहते हैं, तो पापा मुन्नी के लिए कागज की ड्रेस बनाते हैं। बिल्ली को बहुत पसंद आता था, खुश हो जाती है। धीरे धीरे बिल्ली बड़ी हो जाती है। उसके पापा मजदूरी करते हैं। एक दिन बिल्ली को फैशन कंपटीशन में भाग लेती है। बिल्ली के पापा कम करते करते गिर जाते हैं। उनका इलाज होता है। बिल्ली कंपटीशन जीत कर पापा के पास आती है और बहुत रोती है।